आदर भार मैं मानस और स्वागत है आपका एक बार फिर से सफरनामा में। दोस्तों जैसा कि आप लोग प्यार देते रहते हैं यार हमारी इलेक्ट्रॉनिक की वीडियोस को, तो एक बार मैं फिर से आ चुका हूं आप लोगों के लिए पूरी इलेक्ट्रॉनिक की रेंज लेकर के। होम अप्लायंस इलेक्ट्रॉनिक सब कुछ मिलने वाला है यहाँ पर। जैसे कि गर्मियां शुरू हो गई हैं तो भाई सभी को फ्रिज एसी चाहिए होता है, तो उनकी डिमांड मैं एक बार फिर से पूरी करने वाला हूँ इस वीडियो से। तो यहाँ पर आप लोगों को एलईडी टीवी, एसी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन जो चाहिए होता है सब कुछ मिल जाएगा और बहुत ही मार्केट से बहुत ही कम प्राइसिंग में। मैं एक बार फिर से आ गया हूँ इजी बाई इलेक्ट्रॉनिक्स पे, और सर की लोकेशन पड़ती है बेसिकली फरीदाबाद में। तो चलिए मिलते हैं सर से और देखते हैं इस बार की क्या कलेक्शन है, रेंज क्या है, प्राइसिंग क्या हो रहे हैं। दोस्तों लोग आ चुके हैं इजी बाई इलेक्ट्रॉनिक पे एक बार फिर से, और मिलते हैं सर से। कैसे हैं सर? बहुत बढ़िया सर, आप बताइए। बहुत बढ़िया सर। तो हमारी पिछली वीडियो कैसा रिस्पॉन्स रहा सर? सर बहुत बढ़िया रिस्पॉन्स था। इस बार हम अपनी वैरायटी में क्या इंक्लूड कर रहे हैं सर, क्योंकि गर्मी आ गई है? सर फ्रिज, एसी, काफी डिमांड है, सब वॉशिंग मशीन, अच्छा ये सारी चीजें आपको मिल जाएंगी सर। सिंगल डोर की आप जैसा देख सकते हैं पूरी वैरायटी अपने पास, इवन डबल डोर वगैरह। ओके 340-400 लीटर तक भी पूरी बड़े से बड़ा भी फ्रिज आप लोगों को मिल जाएगा, छोटा भी मिल जाएगा सिंगल डोर का। तो इलेक्ट्रॉनिक्स के सारे सेगमेंट होते हैं सर के पास। वॉशिंग मशीन जैसा आप चाहो, एलईडी मिल जाते हैं, एसी मिल जाते हैं, सारी रेंज मिल जाती है। बिल्कुल सर। सर की लोकेशन पड़ती है बेसिकली वर्धमान मॉल फरीदाबाद में पड़ता है। तो किसी को भी आना हो, रेंज देखनी हो तो आप लोग आकर के देख सकते हैं सर। तो सर शुरू करें इस वीडियो को? बिल्कुल सर। चलिए फर्स्टली हम दिखा रहे हैं रेफ्रिजरेटर सिंगल डोर के। ये देख सकते हैं आप लोग, ब्लू कलर का रहेगा। कौन सा होगा सर? गोदरेज का? सर गोदरेज का है ये, अराउंड 190 लीटर का। बिल्कुल जी, ठीक है। जैसा कि आप देख सकते हैं टेपिंग वगैरह भी पूरी लगी हुई है, सारी चीजें ड्रॉअर के साथ है नीचे। कंडीशन देख सकते हैं आप लोग, पूरा ब्रांड न्यू सील पैक दे रखा है पूरा। ये इसकी एमआरपी हमारी 15,500 है, ये आपको 10,000 रुपए का पड़ेगा। सिर्फ 10,000 का पड़ेगा? हाँ जी सर। वाओ, 3 स्टार में रहेगा। बिल्कुल विदाउट स्क्रैचलेस, कुछ नहीं सर, डिब्बा फटा हुआ है। ठीक है, जैसा आप देख सकते हैं टेपिंग वगैरह भी सारी चीज लगी हुई है। ये पूरा ब्रांड से ही ऐसे ही आता है पूरा, तो कहीं से कोई दिक्कत नहीं होने वाली है आप लोगों को। नहीं है, इवन सिंगल स्क्रैच भी नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल। और 10 ईयर कंप्रेसर वारंटी के साथ आप लोगों को सारी चीजें मिलेंगी। ब्रांड वारंटी भी कवर होगी ना सर इसमें? सर पूरी ब्रांड वारंटी है, जीएसटी बिल के साथ देंगे आपको। इवन अगर डेमो वगैरह के लिए आप कंपनी से बुलाना चाहें तो वो भी आ सकता है, आप बुला सकते हैं। ठीक है, कोई इशू नहीं। नेक्स्ट मॉडल आ जाएगा अपना एलजी का 190 लीटर का। ये देख सकते हैं आप लोग, एलजी 190 लीटर है हमारा। जी जी, ठीक है। पूरा आप देख सकते हैं ग्लास के साथ ही पूरा मिलने वाला आप लोगों को। ये देख सकते हैं, ठीक है। ये हमारा सर 18,000 रुपए की एमआरपी है, हमारे पास आपको 12,000 रुपए का मिलने वाला है। सिर्फ 12,000 का? हाँ जी सर। वाओ, 4 स्टार रेटिंग में रहेगा। 10 ईयर कंप्रेसर वारंटी ये भी है। इन्वर्टर कंप्रेसर भी दे रखा है। 190 लीटर में है सर, स्टील ग्रेड में है। ठीक है। टफन। एक नेक्स्ट मॉडल अपना आ गया फ्लोरल डिजाइन में, देख लीजिए आप लोग, मरून कलर का ये रहेगा के अंदर। ये भी 190 लीटर में है। इसकी एमआरपी सर 20,200 रुपए की है। ये हमारे यहाँ 13,000 रुपए का पड़ेगा। 13,000 का पड़ता है। हाँ जी, 4 स्टार के अंदर है। ओके, ये भी अपना सेम ही है सर, 4 स्टार के अंदर है। ये भी सेम ही वो है, सेम मॉडल एक और ये मिलने वाला है ये आपका। ठीक है, ये बेस ड्रॉअर के साथ आएगा। इसकी एमआरपी अराउंड ऐसी बैठेगी 21,500 की। ये अराउंड 13,500 का पड़ेगा। ठीक है। ये भी सर अपना ब्लू कलर की, ये भी अपना 13,500 का है। ठीक है। ठीक है सर, बिल्कुल। ये आप ब्लू कलर में देख सकते हैं, 4 स्टार के अंदर। ये भी बेस ड्रॉअर के साथ है। ये भी 13,500 का पड़ेगा। ठीक है सर। ये डिजाइन रहने वाली कुछ बाहर से फ्लोरल की डिजाइन ऐसी रहेगी, और मिंट कंडीशन के सारे फ्रिज है। कहीं से कोई देखो आप स्क्रैच भी नहीं है, कोई डेंट नहीं है, सारा रिफ्लेक्शन है, शाइन दे रखा है बॉडी में, कहीं कोई इशू नहीं होगा आप लोग को। अगर कोई कहीं डेंट वगैरह होगा तो उसके लिए एक्स्ट्रा डिस्काउंट देते हैं। एक्स्ट्रा डिस्काउंट हो जाएगा? क्या बात है। अच्छा सर, बहुत लोगों की क्वेरी होती है कि भैया इतना डिस्काउंट आप लोग कैसे देते हैं? सर सीधे हम कंपनी से, हमारी डीलिंग होती है, कंपनी से हम बल्क में उठाते हैं। जी जी। महीने का करीबन अच्छा खासा सर प्रोडक्ट हम सेल करते हैं। तो इस बेसिस पे सर कंपनी डिस्काउंट मिलता है। मतलब ऐसा कुछ नहीं है कि ये रिफर्बिश्ड आइटम हो, पुराना हो, सेकंड हैंड हो, कहीं से आता हो। सर न्यू प्रोडक्ट है, सारे न्यू आप देख सकते हैं। टेपिंग वगैरह भी बिल्कुल बिल्कुल। ये सब पन्नियां देख लीजिए, ये सब कोई दोबारा नहीं चला सकता। ये सब जो चीजें होती हैं। अब जैसे ये एक फ्रिज है, यहाँ पे हल्के हल्के मैं डेंट देख रहा हूँ, तो इस पे डिस्काउंट आप लोग को और मिलने वाला है। बिल्कुल बिल्कुल। ठीक है। जो भी एमआरपी का होगा सर, टेपिंग वगैरह बिल्कुल नया फ्रिज है जी। ठीक है। आप देख सकते हैं ये अराउंड 21,000 रुपए की एमआरपी है। ये आपको करीबन सर ऑलमोस्ट 11,000 रुपए तक में दे देंगे। 11,000 में 215 लीटर में ये आपका 4 स्टार रेटिंग में दे रखा है ये। ओके, तो ये रही कुछ कंडीशन देख लीजिए। नेक्स्ट आ रहा अपना वर्लपूल का, ये रहने वाला है। 4 स्टार के अंदर है। ये भी 190 लीटर रहेगा ये। इवन आप देख सकते हैं थर्माकोल वगैरह तक नहीं हटा है। बिल्कुल बिल्कुल, ठीक बात है। मैं हटाना भी नहीं चाह रहा। बिल्कुल इसमें लगी हुई है, तो निकाल खोलने की जरूरत नहीं। आप ऐसे बता दो, प्राइस बता दो। स्क्रैचलेस है आपका, देख सकते हैं ये भी। बिल्कुल ठीक है सर। कंडीशन एकदम सुपर होने वाली है, कहीं से कोई दिक्कत नहीं होगी। ये देख लीजिए आप लोग,
ब्रांड की टेपिंग वगैरह पन्नी उन्नी सब चढ़ी हुई है, ये देख लो आप लोग, कहीं कोई दिक्कत नहीं। बिल्कुल सर, वारंटी गारंटी पूरी ब्रांड से कवर अप होने वाली है। बिल्कुल सर, पूरी ब्रांड से कवर्ड अप होने वाली है। ठीक है। इसका एमआरपी अराउंड 20,000 रुपए का होगा, ये हमारे पास आपको 12,000 रुपए 12,000 का पड़ेगा। ये रहेगा वर्लपूल का एक और मॉडल है, ये भी वर्लपूल का मॉडल है सर, 190 लीटर दे रखा है ये। 4 स्टार के अंदर है ये हमारा। ठीक है सर। और ये अपना इसकी एमआरपी अराउंड सर सेम ही है, 20,000 रुपए। राइट। ये भी अपना 12,000 रुपए तक रहेगा। अच्छा, 12,000 का पड़ेगा, क्या बात है। और नीचे आप पे देखिए ड्रॉअर भी दे रखी है, तो आप जैसे आलू प्याज वगैरह होता है वो भी रख सकते हैं इसके अंदर। बिल्कुल बिल्कुल। ठीक है। ये भी देख सकते एक हैं। आ जाएगा, किसका, सैमसंग का है? ये वर्लपूल का है। वर्लपूल का दे रखा है ये। ये भी सेम 190 लीटर की रेंज है, ये 3-4 फ्रिज की हमारी। ठीक है। ये हमारा 200 लीटर का फ्रिज आ गया। ये अपना वर्लपूल के अंदर 4 स्टार के अंदर 4 स्टार रेटिंग में है। और ये हमारा कंडीशन 22,000 रुपए की एमआरपी है। इसका सेलिंग प्राइस होगा 13,500 का। सिर्फ 13,500। क्या बात है, काफी अच्छे और प्रीमियम कंडीशन के साथ ये सारे फ्रिज होने वाले हैं। सर ये भी हटाना नहीं चाह रहा हूँ। बिल्कुल बिल्कुल ठीक बात है, बिल्कुल ठीक बात है। ठीक है। इवन ये बड़ी कैपेसिटी आ गई मेरे ख्याल 240 लीटर हो गई। ये सर 215 लीटर 215 लीटर दे रखा है। ठीक है। इसकी अच्छा, नीचे थर्माकोल लगा हुआ है इसलिए थोड़ा ऊंचा लग रहा है। एमआरपी है 22,500 की। ये हमारा, ये हम दे देंगे आपको 13,000 रुपए में। सिर्फ 13,000 का? हाँ जी, क्या बात है। और सर अगर मैं यही फ्रिज बाहर मार्केट में बात करूँ तो कितने तक के निकलते हैं वहाँ पे? सर ये अगर मार्केट में आप लेने चाहेंगे तो ऑनलाइन भी ये सेल हो रहा होगा करीबन 17-18 के आसपास, 17-18 इतना तो होता ही है। हाँ सर। हाँ, तो आप देख सकते हैं वहाँ से भी सर कम से कम अगर 22,500 रुपए की एमआरपी है तो ये ऑनलाइन आपको ऐसी 19,000 रुपए तक का सेल हो रहा होगा। तो आप ये मान के चलो बाहर मार्केट से आप लोगों को कम से कम 4-5 हज़ार रुपए का आप लोगों को फायदा यहाँ पे होने वाला है। बिल्कुल। तो किसी को भी इलेक्ट्रॉनिक और बड़े फ्रिज में तो सर और ज्यादा ही होता है। बिल्कुल, जैसे जैसे प्राइसिंग होगी वैसे वैसे उसका प्राइस और डिस्काउंट मार्जिन डिफर करता रहता है। बिल्कुल सर। तो किसी को भी लेना हो तो सर से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। वर्धमान मॉल में आप आइए, इजी बाई इलेक्ट्रॉनिक दे रखा है यहाँ पे, सारी रेंज आप लोगों को मिल जाती है। मशीन, फ्रिज, एसी, एलईडी टीवी सब कुछ मिल जाएगा। ये सैमसंग का दिख रहा है 190 लीटर का है, हमारा 190 लीटर का है। ठीक है। इसकी एमआरपी अराउंड 16,000 रुपए, ये हम आपको दे देंगे 9,600 रुपए का। ओके, सिर्फ 9,600 का? हाँ सर, 9,600 रुपए का। आप देख सकते हैं इवन 10 ईयर कंप्रेसर वारंटी के साथ। और ये देखो आप, टफ एंड ग्लास शेल्फ, मतलब ये आप खोजे से भी खोजोगे ना तो नहीं मिलेगा 9,600 का आप देख लोगों को। सकते हैं सर, टेपिंग ये मेरी गारंटी है। आप देख सकते हैं। तो हम आ चुके हैं अपने डबल डोर के ऑप्शंस पे। ये देख लीजिए आप लोग, डबल डोर मिलने वाला है सैमसंग का है, 345 लीटर में 3 स्टार के अंदर है। ठीक है। ये भी आप देख सकते हैं सर। ओके। बिल्कुल स्क्रैचलेस, थोड़ा बहुत हल्का फुल्का डेंट यहाँ पे लगा हुआ है, तो उसका आप लोगों को एडिशनल बेनिफिट मिलने वाला है, डिस्काउंट मिल जाएगा सर। ठीक है। इसका प्राइस मैं आपको आगे बताता हूँ। ठीक है सर। जो मेरे को ये मिल जाएगा वर्लपूल का, ये देख लीजिए आप लोग, है ये 292 लीटर है, 2021 का मॉडल है। देख लो आप लोग, 2021 लेटेस्ट दे रखा है ये रहेगी कुछ कंडीशन इसकी सर एमआरपी अराउंड है 35,000 रुपए की। ये हम दे देंगे आपको 21,000 रुपए का। अच्छा। हाँ जी सर। तो देख सकते हैं कितना आप लोगों को यहाँ पे डिस्काउंट मिलने वाला है। अंदर से कंडीशन की बात करूँ तो ये रहेगी कुछ कंडीशन, ये देख लीजिए आप लोग, कहीं से कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। बिल्कुल सर। ये 265 लीटर है वर्लपूल का सर, इंटेली फ्रेश के अंदर। ठीक है। 3 स्टार के अंदर है। ये अपना एमआरपी इसकी सर 28,500 की है, हम दे देंगे 17,000 रुपए। 17,000 का पड़ेगा। ठीक है। तो ये रहेगा कुछ इंटीरियर, ये देख सकते हैं आप लोग, ब्रांड टेपिंग वगैरह सब कुछ मिलने वाली है आप लोगों को, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगी। ये देख सकते हैं सैमसंग का एक और मिलने वाला है 275 लीटर, ये देख लीजिए 2021 का मॉडल है, लेटेस्ट होने वाला है, कहीं से कोई दिक्कत नहीं होगी। 10 ईयर कंप्रेसर वारंटी होगा, कन्वर्टेबल मॉडल दे रखा है ये, तो इसको आप कन्वर्ट भी कर सकते हैं फ्रीजर में। ये रहेगी कुछ अंदर से कंडीशन, ये देख लीजिए आप लोग। और इस पे भी सर मैक्सिमम डिस्काउंट देंगे अभी आपको। ठीक है। इसका मैं एमआरपी आपको बताता हूँ, मेरे को भी थोड़ा याद नहीं है, आगे शायद आगे लगी भी होगी इसके एमआरपी। ये सैमसंग का एक और मॉडल मिलने वाला है, ये आपका पड़ेगा 345 लीटर, ये देख लीजिए आप लोग, ये भी आपका कन्वर्टेबल मॉडल है। कंडीशन एकदम चकाचक होगी, कहीं से कोई दिक्कत नहीं। और अंदर से दिखाते हैं, अंदर से एकदम मिंट कंडीशन के साथ ये सारे फ्रिज होने वाले हैं, ये देख सकते हैं आप लोग। की एमआरपी है सर 345 लीटर वाले की 45,000 रुपए। 45,000 की एमआरपी दे रखी है। ठीक है। अगर मार्केट में भी अगर आप लेने जाएंगे तो सर अराउंड 38,000 रुपए का सेल हो रहा होगा। हम आपको दे देंगे केवल 28,000 रुपए का। सिर्फ 28,000 का पड़ने वाला है, ये देख सकते हैं आप लोग। 345 लीटर मिलेगा सैमसंग का, 3 ब्रांड वारंटी के साथ सारी चीजें मिलने वाली हैं, विद जीएसटी बिल, नो हिडन कॉस्ट, नो नथिंग कि हम आपसे बाद में बोले। सब इंक्लूड होगा, रखा है, सब कुछ इंक्लूड है सर। हम ऐसा कोई नहीं है, सारी चीजें एकदम ट्रांसपेरेंट है। ठीक है।
कि आपको आप आए यहाँ पे, हम बाद में आपको बोलें कि हाँ, बहुत लोग ऐसा करते हैं कि जीएसटी इंक्लूड नहीं था भैया, उसने जीएसटी इंक्लूड कर लो। यहाँ पे सारी चीजें जो प्राइस आपको मैं बता रहा हूँ, सारी चीजें जीएसटी के इंक्लूड करके ही है। ठीक है सर। अब एक एलजी का ऑप्शन आ गया अपने पास डबल डोर में, ये कितने लीटर है? ये सर 260 लीटर में है। जैसा एलजी की बहुत ज्यादा डिमांड है मार्केट के अंदर, ठीक है सर। ये है, इसकी एमआरपी है सर 30,700 रुपए की। ठीक है सर। ये पड़ेगा हमारा 19,000 रुपए का। सिर्फ 19,000 का? हाँ जी, क्या बात है। देख सकते हैं दोस्तों कितना आप लोगों को डिस्काउंट यहाँ पे मिलने वाला है। डबल डोर फ्रिज के बहुत सारे ऑप्शंस आप लोगों को मिल जाएंगे। ये देख लीजिए आप लोग, एक से एक ब्रांड, एक से एक मॉडल लगा हुआ है यहाँ पर। है 355 लीटर 355 लीटर है। बॉटम फ्रीजर वाला ऑप्शन दे रखा है ये, ठीक है। फ्रीजर नीचे है और फ्रिज ऊपर दे रखा है उसके अंदर। ये देख लीजिए आप लोग, कंडीशन होने वाली है बड़ी जबरदस्त। ये हमारा सर, इसकी एमआरपी होगी 47,500 रुपए की। ठीक है। ये हम आपको दे देंगे मात्र 28,500 रुपए में। सिर्फ 28,500? हाँ जी। ओए भाई साहब, थोड़ा सा डेंट वेंट जरूर है उसका तो, सर जो भी है डेंट, ठीक है, उसका भी थोड़ा हम थोड़ा बहुत और डिस्काउंट हो जाएगा। तो किसी को भी लेना हो यहाँ, बहुत ही अच्छी कंडीशन है, फ्रिज होने वाला है, देख सकते हैं आप लोग। फंक्शनली सारी चीजें ओके होंगी, टेक्निकली कोई इशू नहीं है सर। जो भी चीज दिखा रहा हूँ सारी कंपनी वारंटी के साथ है। अगर कोई माइनर अगर डॉट वगैरह वाला डेंट भी है तो उसका हम एक्स्ट्रा डिस्काउंट कर देंगे। ठीक है सर। एक ये वर्लपूल का सिंगल डोर फ्रिज है 280 लीटर का, काफी रेयर मॉडल है, काफी जल्दी मिलता नहीं है, स्टॉक की कमी नहीं होती है इसके। आइस मैजिक प्रो के अंदर है सर। जी। ठीक है, 3 स्टार में है। ये इसकी एमआरपी अराउंड 26,500 रुपए की है जी। ठीक है, ये हम दे देंगे आपको 18,000 रुपए का। सिर्फ 18,000 का पड़ने वाला है, देख सकते हैं आप लोग। और ये मार्केट में कम से कम 23-24 हज़ार का निकलता है। बिल्कुल सर, बिल्कुल। ना विश्वास हो, ऑनलाइन देख लो आप लोग। चाहे आप कहीं पे भी जाएं तो सिंगल डोर में सबसे कम डिस्काउंट मिलेगा। मैं आपको यकीन के साथ आपको बता सकता हूँ कि सबसे ज्यादा डिस्काउंट सिंगल डोर में प्रोबेबली हमारे यहाँ। बिल्कुल। एक और वर्लपूल का मिल जाएगा, देख सकते हैं प्रोटॉन मॉडल दे रखा है, ट्रिपल डोर वाला। ये सर प्रोटॉन के अंदर होने वाला है अपना वर्लपूल का 240 लीटर में। इसकी एमआरपी अराउंड 30,800 रुपए की है। ये हम दे देंगे आपको 21,000 रुपए का। सिर्फ 21,000 का पड़ेगा। ये देख सकते हैं आप लोग, काफी आप लोगों को डिस्काउंट मिलने वाला है यहाँ पर। बिल्कुल सर। एक वर्लपूल का मॉडल ये मिल जाएगा, ये देख सकते हैं डबल डोर का। ये है आपका 245 लीटर, 2020 का मॉडल दे रखा है। लेटेस्ट सारे आप लोगों को लेटेस्ट मॉडल मिलने वाले हैं 10 ईयर कंप्रेसर वारंटी के साथ। ये भी सर अराउंड 16,000 रुपए तक का, 16,000 का पड़ने वाला है ये। ठीक है। और ये सिंगल डोर के ऑप्शन आप लोग को बताइए रखे हैं। सिंगल डोर का ये आप सैमसंग का देख सकते हैं। ये अराउंड 14,500 का पड़ेगा 4 स्टार के, 5 स्टार रेटिंग। हाँ जी सर, 5 स्टार रेटिंग हो जाएगा 14,500 5 स्टार के। और ये रहेगी कुछ कंडीशन, ये देख सकते हैं। इसकी एमआरपी 22,000 रुपए है। 198 लीटर में है ये। बिल्कुल देखिए आप, बिल्कुल डोर वगैरह का भी डिजाइन देख सकते हैं, बहुत ज्यादा डिमांड के अंदर रहता है ये सर। वर्लपूल का है 215 लीटर के अंदर, 5 स्टार के अंदर है ये अपना। जी डायरेक्ट कूलिंग में है ये सर। ठीक है सर। इसकी एमआरपी 22,000 रुपए है। ये हम आपको दे देंगे 14,500 का। सिर्फ 14,500 का होने वाला है। बाकी आप कंडीशन की बात करूं तो ये देख लीजिए, कंडीशन होने वाली एकदम जबरदस्त, कहीं से कोई दिक्कत नहीं होगी। ब्रांड टेपिंग सब कुछ दे रखा है इसमें अंदर। एलजी का एक और मॉडल मिलने वाला फ्लोरल डिजाइन में। ये कितने लीटर होगा सर? ये भी आप देख सकते हैं सर। ये अपना 260 लीटर के अंदर है, 3 स्टार के अंदर जी। इसकी एमआरपी है 37,000 रुपए की। हमारे यहाँ मिल जाएगा आपको 22,500 रुपए का। ओके, 22,500 का मिलने वाला है। कंडीशन देख लीजिए आप लोग, देख सकते हैं जैसा कि कंडीशन होगी। बिल्कुल जी। तो सिंगल डोर के कई ऑप्शन मिलने वाला सर के पास। ये देख लीजिए वर्लपूल का 190 लीटर ये मिल जाएगा, वर्लपूल का ये मिल जाएगा आप लोगों को। ये सब ऐसे 11,000 12,000 ऐसे प्राइस रेंज में ये सारे होने वाले हैं आपको। गोदरेज के अंदर डबल डोर फ्रिज है, ये 240 लीटर में दे रखा है। 240 लीटर के अंदर है। हाँ जी जी। इसकी एमआरपी 22,000 रुपए। ये हमारे यहाँ मिलने वाला है आपको मात्र 14,700 रुपए का। सिर्फ 14,700 का मिलेगा, वो भी डबल डोर। देख सकते हैं आप लोग, मतलब 14,000 में तो भाई सिंगल डोर आते हैं। कंडीशन देख लीजिए, कहीं से कोई दिक्कत नहीं होगी। टफन ग्लास शेल्फ के साथ ही सारा होने वाला है, बहुत ही बढ़िया। इसमें एक कलर वैरायटी आप लोग को ये मिल जाएगी, मरून कलर का। ये देख सकते हैं आप लोग, सेम चीज़ है, प्राइस सिमिलर दे रखा है।
कंडीशन एकदम चकाचक, कोई स्क्रैच, कोई डेंट, बॉडी पे कुछ भी दिक्कत नहीं है, और वारंटी तो आपको ब्रांड से मिल ही रही है। 255 लीटर के अंदर ये मिल जाएगा आप लोगों को फ्रिज का ऑप्शन, और ये मात्र हम दे देंगे 15,000 रुपए। 15,000 का, क्या बात ये है। इसकी MRP है 23,500 रुपए की। अच्छा, हाँ जी सर, बहुत बढ़िया सर। अब अपने पास वॉशिंग मशीन के ऑप्शन आ रहे हैं, ये मिल जाएगी, कौन कौन से मिल जाएंगे सर में? सर फ्रंट लोड मिल जाएगी आपको, टॉप लोड में मिल जाएगी, इनबिल्ट हीटर के साथ मिल जाएगी, सेमी ऑटोमेटिक, तो सारी रेंज लगी हुई है, जैसा चाहिए आपको वैसा मिलने वाला है यहाँ पर। ये सर हमारी बॉश के अंदर है 8 kg के अंदर जी। इसकी MRP है हमारी 44,500 रुपए की, ये दे देंगे हम आपको मात्र 26,500 रुपए में। क्या बात है। हाँ जी सर, तो 26,500 में आपको अगर आप मिलने चेक वाला है। करेंगे ना सर, हाँ जी, हाँ जी। तो इसकी कॉस्टिंग अराउंड 37,000 रुपए की होगी। हाँ, 34-35 की तो 8 kg आती है मिनिमम। ये हमारा सर 8 kg के अंदर है, इसकी MRP 24,550 रुपए की है, हम दे देंगे आपको 14,000 रुपए में। सिर्फ 14,000 की? हाँ जी सर। ओ भाई साहब, स्टेन वॉश अल्ट्रा 8 kg का मॉडल आप लोगों को 14,500 का मिलने वाला है, बहुत बढ़िया। IFB का एक नेक्स्ट मॉडल आ गया आपका 6.5 kg में टॉप लोड है ये, और ये दे देंगे हम आपको 13,000 रुपए में। MRP इसकी है 18,000 रुपए। भाई साहब, क्या बात है, सिर्फ 13,000 में पड़ने वाली है। अच्छा, इसकी जो इंस्टॉलेशन है सब ब्रांड से कवर अप होगी? बिल्कुल सर, है ना। आप इंस्टॉलेशन, डेमो वगैरह जिस भी चीज के लिए चाहिए सब कुछ ब्रांड से मिलने वाला है, सब कुछ मिलेगा सर। और वाइट मैजिक एलीट मॉडल है हमारा, 21,500 रुपए की इसकी MRP है, और ये पड़ेगा आपको 13,500 रुपए में। सिर्फ 13,500 का पड़ने वाला है, देख सकते हैं। इसकी जैसे आप देख सकते हैं सर 10 ईयर की तो मोटर की वारंटी है, 2 साल कंप्लीट वारंटी होती है इसकी, ठीक बात है। नेक्स्ट अपना आ गया गोदरेज का दे रखा है ये गोदरेज आ गया सर हमारा 7 kg में टॉप लोड मशीन है, ये 24,500 रुपए की MRP है, ये दे देंगे हम आपको 14,000 रुपए। सिर्फ 14,000 की पड़ेगी। सैमसंग के भी ऑप्शंस मिलने वाले हैं आप लोगों को 6.5 kg के अंदर है, इसकी MRP अराउंड 16,800 रुपए, ये पड़ जाएगी आपको 12,000 रुपए। ये 6.2 kg के अंदर है, टॉप लोड में हमारी 15,900 रुपए की MRP है, ये पड़ जाएगी मात्र 9900 रुपए की। अरे वाह, क्या सारा आप देख सकते हैं 6.2 kg का बहुत स्टॉक है अपने पास, कोई इशू नहीं है सर। तो जितना पीस चाहिए उतना मिल जाएगा आप लोगों को। बिल्कुल सर। सारा आप लोगों को 10,000 रुपए में 100 रुपए कम देना है यहाँ पर। सेमी ऑटोमेटिक वर्लपूल में 7 kg है, MRP इसकी 11,250 रुपए की है, ये हम दे देंगे आपको 7,500 रुपए में। सिर्फ 7,500 की? हाँ, देख सकते हैं जैसे कि पैकेट भी 7 kg आप लोगों को मिल रहा है यार, ये देख लीजिए, क्या बात है सर। 100 रुपए का तो सर्फ ही फ्री, एरियल फ्री, एरियल भी आप लोगों को मिल रहा है, वर्लपूल के टायर के साथ दे रखा है, ये देख लीजिए, ये भी आप लोगों को डब्बा के साथ मिलने वाला है। बिल्कुल जी। इस तरह के इलेक्ट्रॉनिक आइटम कम रेंज में और सस्ते प्राइस में मिल जाते हैं सर के पास। इजी बाई इलेक्ट्रॉनिक दे रखा है फरीदाबाद में, वर्धमान मॉल है। सारे आप लोगों को इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स की रेंज मिलने वाली है, और देख सकते हैं आधे से भी कम प्राइस पे सारा होने वाला है सर। ये वर्लपूल के अंदर है हमारी 7.5 kg के अंदर, जी जी, इसके 18,000 रुपए MRP है, ये पड़ जाएगी आपको 8,000 रुपए की। सिर्फ 8,000 रुपए की पड़ने वाले, ये देख लो। आप लगा लीजिए 50% से भी ज्यादा डिस्काउंट, आप मान लीजिए अराउंड 60% का डिस्काउंट मान लीजिए आप पूरा अप टू 60% का डिस्काउंट दे रखा है। सभी पे नहीं है, अलग अलग मॉडल पे अलग अलग डिस्काउंट है। बिल्कुल सर। एक सेमी ऑटोमेटिक ये मिल जाएगी आपको 7 kg, मेरे ख्याल सेम मॉडल है ये सर, ये 7,500 रुपए का। क्या बात है। सैमसंग के अंदर है हमारी फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन है 5 स्टार के अंदर। ओके, ये अराउंड हम दे देंगे आपको 15,000 रुपए में, इसकी MRP आप मान के चलिए नाना करते हुए भी 27 से 28,000 सिर्फ 15,000 की पड़ेगी है। हाँ जी, फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन देख सकते हैं आप लोग, क्या बात है। 6 kg की, और ये देख लीजिए अंदर कंडीशन बहुत ही ज़बरदस्त। तो ये आपको ऑनलाइन कम से कम 22-23 हज़ार रुपए की आती है सर, ज़्यादा की ही आती है। बिल्कुल, 15,000 की, ठीक बात है। ये बॉश का एक और मॉडल आ गया अपना 7 kg का 1200 RPM वाला 5 स्टार रेटिंग में, ये देख सकते हैं आप लोग। ये हम दे देंगे आपको 23,000 रुपए का, इसकी MRP अराउंड 39 से 40,000 रुपए करीबन। अच्छा, बहुत बढ़िया सर। ये भी 7 kg के अंदर है IFB में, ये भी 7 kg के सेम ही मॉडल हैं ये दोनों। जी जी। ये हम दे देंगे आपको 22,500 रुपए। 22,500 का होने वाला है, चाहे आप ये ले लीजिए, इसकी भी MRP अराउंड 38-39,000 रुपए। काफी डिस्काउंटेड प्राइस पे आप लोगों को ये सारे इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स मिलने वाले हैं। इजी बाई इलेक्ट्रॉनिक पे रहेगा सारा कुछ। एक ये वर्लपूल का आप लोगों को टॉप लोड का ऑप्शन मिलने वाला है, व्हाइट मैजिक दे रखा है 6.5 kg। क्या प्राइस होगा सर इसका? सर, ये दे देंगे हम 11,000 रुपए का 6.5 kg, सिर्फ 11,000 की। क्या बात है, ये देख लीजिए आप लोग अंदर कंडीशन रहेगी कुछ
जैसी जबरदस्त सर बहुत वैरायटी है हमारे पास, इवन स्टॉक के अंदर 7.5 6.5 7 kg सारी मशीनें मिल जाती है सर के पास। एक ये कलर देख सकते हैं आप लोग, सेमी में आप लोग को ये मरून कलर मिलने वाला है, 8 kg का दे रखा है, 8 kg का अंदर है। क्या बात है। ये दे देंगे सर 12,000 रुपए का। सिर्फ 12,000 का? सॉरी 12 का बता रहा हूँ। ये दे देंगे आपको 9,500 रुपए का। 9,500 भाई साहब गलती कर दी। 9,500 की होने वाली आप लोग को 8 kg मिल जाएगी वर्लपूल की। ये देख लो यार, तो किसी को भी सेमी ऑटोमेटिक मशीन चाहिए यार तो फटाफट ले लो। मुझे नहीं लगता है इससे बेटर ऑप्शन आप लोगों को कहीं में मिलने वाला है। कंडीशन देख लो, एकदम ब्रांड पैकिंग के साथ आप लोगों को सब कुछ मिलेगा। बहुत बढ़िया। 9,500 में सर के पास एसी वगैरह का भी स्टॉक मिल जाएगा। कौन कौन से मिल जाएंगे सर आपके पास? सर डाइकिन मिल जाएगा, हिटाची मिल जाएगा, एलजी मिल जाएगा जी। मतलब स्प्लिट विंडो रहता है, निकलता रहता है। स्प्लिट विंडो सारे मिल जाएंगे? हाँ जी सर। ठीक है, स्प्लिट में रहते हैं सर मेनली अपने पास। ओके ठीक है। जैसे मैं इंटेक्स का आपको बता दूं, 1 टन में ये है हमारा एसी, ये मात्र पड़ जाएगा 23,000 रुपए का। ये जो रखा हुआ है? हाँ जी सर। अरे वाह। तो ये आप लोगों को पड़ने वाला है 1 टन एसी 23,000 रुपए का मात्र। ठीक है। डाइकिन में सर इधर अपने पास वो पड़ जाएगा, वो दे देंगे हम सर अराउंड 28,500 रुपए में। 1 टन का एसी। अच्छा 1 टन का, ठीक है। 1.5 टन हिटाची में है, उसका ऑनलाइन 60,000 रुपए MRP होगी करीबन जी। ऑनलाइन वो सेल आउट हो रहा है सर 50,000 रुपए करीबन। ठीक है। वो हम दे देंगे आपको मात्र 38,500 रुपए। अच्छा 38,500 का होने वाला है। ठीक है। तो सर के पास स्मॉल होम अप्लायंसेस से मिलने वाले हैं। ये देख सकते हैं आप लोग, किचन से रिलेटेड सारे आइटम्स आप लोग को मिल जाएंगे। जूसर मिक्सर हो गया, बॉटल्स हो गई, ये देख सकते हैं कंटेनर सेट वगैरह मिल जाएगा आप लोगों को। बिल्कुल। ब्लेंडर वगैरह है, काफ़ी चीज़ें दे रखी हैं यहाँ पर। सेलो के हैं, फिलिप्स के, कई ब्रांड दे रखा है। आयरन वगैरह मिलने वाली है। सर इन पे क्या ऑफर रहने वाला है? इन पे सर MRP जो भी रहेगी अपना फ्लैट 50%। अच्छा फ्लैट 50% होने वाला है। देख सकते हैं आप लोग, कुकर वगैरह मिल जाएगा पिजन का, हैवेल्स का आप लोग को ये एयर ओवन मिलने वाला है आप लोग को। ये देख सकते हैं आप लोग, बटरफ्लाई के ऐसे कुकर होंगे, ओरिएंट के फ़ैन वगैरह मिलने वाले हैं। फिलिप्स का आप लोगों को ये इंडक्शन वगैरह मिल जाएगा। तो सारी चीज़ें मिल जाएंगी जो सभी आप लोगों को किचन से रिलेटेड आइटम चाहिए, सब कुछ मिलने वाला है। एओएस में तो वगैरह मिल जाएगा। ये देख लीजिए, बटरफ्लाई का आप लोगों को ये आप फूड प्रोसेसर वगैरह मिलने वाला है। तो बहुत सारे ऑप्शंस आप लोगों को मिल जाएंगे। किचन से रिलेटेड हो गया, बाथरूम से रिलेटेड हो गया, सारे आपको होम अप्लायंसेस मिलने वाले हैं। स्मॉल अप्लायंसेस जो भी MRP रहेगी उस पर हाफ प्राइस मिलने वाला है आप लोगों को। यहाँ पर टन की आप लोगों को बोतल मिलने वाली है, हॉट एंड कोल्ड बोतल होती है ये। ठीक है। क्या रेंज की पड़ेगी सर ये? सर इसकी MRP 1,000 रुपए की है। ठीक है। ये हमारे यहाँ 50% आपको डिस्काउंट, मतलब 500 रुपए की पड़ने वाली है यहाँ पर। 500 रुपए की पड़ने वाली है। ठीक है। हमारा ब्लेंडर है, जैसे ये अपना इसकी फिलिप्स का ब्लेंडर है, इसकी MRP अराउंड 1300 रुपए की। 1300 रुपए की है। ये मिल जाएगा आपको 650 रुपए का मिलने वाला। ठीक है, आधे रेट में मिलेगा ये सारी चीज़ें। तो ये सारे आप लोगों को इलेक्ट्रॉनिक आइटम मिलने वाला है सिर्फ इजी बाय इलेक्ट्रॉनिक पे। देख सकते हैं कितने कम प्राइसिंग में आप लोगों को मिलेगा। सर अगर कोई दिल्ली के बाहर का कोई ऑर्डर करना चाहे तो कैसे मंगवा सकता है आपसे? सर दिल्ली से अगर कोई बाहर ऑर्डर करना चाहता है, जैसे कोई बिहार में ऑर्डर करना चाहता है, बिहार यूपी से हो गया, कोई यूपी से हो गया, या ऑल ओवर इंडिया कहीं से भी हो गया, तो वो अपना सिटी का लोकल ट्रांसपोर्ट जो दिल्ली से चलता है वो हमें पता करके बता सकता है। जो भी होगा वो सर किलो के हिसाब से पैसे लेते हैं। ठीक है। हम उसके प्रॉपर पैकिंग वगैरह करवा के, ठीक है, उसके ट्रांसपोर्ट में हम यहाँ से लगवा देंगे। ठीक है। और प्रॉपर उसकी बिल्टी उसे शेयर कर देंगे। तो जो भी होगा चार्जेस वो आपको बियर करना पड़ेगा। हाँ जी सर। डिलीवरी हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। और बाकी दिल्ली NCR में हमारा कैश ऑन डिलीवरी चलता है पूरा। अच्छा कैश ऑन डिलीवरी दे रखा है? हाँ जी सर। क्या बात है। दिल्ली में, गुड़गांव में, नोएडा में। ठीक है। अगर कोई कुछ हमारा वीडियो भी अगर कुछ देख के मंगवाना चाहता है तो वो वीडियो के थ्रू मंगवा सकता है। ठीक है। दोस्तों ये सारी इलेक्ट्रॉनिक की रेंज हमने आप लोगों को दिखाई। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को प्राइसिंग बहुत ज्यादा एक्साइटिंग लगे होंगे। तो किसी को कुछ भी मॉडल चाहिए, किसी भी ब्रांड से रिलेटेड चाहिए तो आप लोग सर से कांटेक्ट कर सकते हैं। दिए हुए नंबर पे कॉल करिए। जो भी मॉडल होगा, AC का मॉडल, LED का मॉडल, फ्रिज का मॉडल, सर कंफर्म कर देंगे और आप इजीली ले सकते हैं। आधे से भी कम प्राइस पे बहुत सारे आइटम मिल जाते हैं यहाँ पर। तो हम ऐसे ही जबरदस्त और धमाकेदार वीडियो आप लोगों के लिए लाते रहते हैं। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर पसंद आती है वीडियो भाई तो मेरे भाई लाइक कर दिया करो। कुछ पूछना हो तो कमेंट सेक्शन खुला है। और जो भी मेरे चैनल पे नए जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया मेरे भाई, एक लाल कलर का बटन होता है उसको दबा दो। उसके बगल में घंटी का ऑप्शन होता है तो टर्न करके उसको भी मार दिया करिए। तो अभी के लिए फिलहाल इतना ही। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, सावधान ना करिए और यूं ही मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए सफरनामा। धन्यवाद।